सीवे पे बैठ के हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। तो यहाँ एक आबशार भी है, आप लोग को पता नहीं है। ये देखें आप, हिडन जैम। मुर्तजा वहाब भुट्टो की ना बहुत थैंक यू बोले सारे, उनके पोस्ट पे लगाएं। लेकिन इसकी बिहाइंड द सीन अगर मैं आपको दिखा दूं ना, ये आबशार आ कहाँ से आ रहा है, लगेगा नारायण कागान से आ रहा है, लेकिन ये यहाँ से आ रहा है। बस आप व्यू चेक कर, व्यू देखो।